पीछे पीछे, भैया जी के पीछे पीछे लगाते हैं। भैया जी मस्त लग रहे हैं, इनका ड्राइवर सही है। भाई साहब कहाँ बैठे यार, बढ़िया बढ़िया। हायाबूसा हायाबूसा के पीछे पीछे हम भी लग जाते हैं। सो हेलो गाइस, गुड इवनिंग। मतलब इस वक्त तो गुड इवनिंग हो रहा है, लेकिन आप जब इस ब्लॉग को देख रहे होगे तो उस वक्त शायद गुड मॉर्निंग हो रही होगी। तो फिलहाल मैं अभी जा चुका हूँ यहाँ से, घर से बाहर। मतलब घर से बाहर निकल चुका हूँ आप लोगों के लिए आज शाम का इवनिंग व्लॉग बनाने। ठीक है, समझ गया। बहुत दिन हो गए थे गाइस, इवनिंग व्लॉग नहीं आया था फिर से। एंड बाकी आजकल तुम्हारा भाई डेली मेहनत कर रहा है। बात तो सही है। कुछ नए नए व्लॉग बना रहा है। देखो रिएक्शन चेक करो गाइस। रिएक्शन चेक करो आपने भाई लोगों के। दीदी के रिएक्शन देखो भाई साहब, रिएक्शन तो एक नंबर मिलते हैं ना गाइस इस गाड़ी पे, बात तो है। ये शाम का मौसम हो रहा है तो आई थिंक अभी थोड़ी क्लिप ठीक आ रही होगी। ओ ये देखो गाइस, अंटॉक वाले भैया वो गुड। तो अभी हमें यहाँ से निकलना है शाम की राइड पे। एंड बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि हम रोड पे ऑब्जर्व करेंगे लोगों को आज कि कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, कैसे चला रहा है गाड़ी वगैरह वगैरह और बाकी चीज़ें भी। एंड यार मैं आजकल अपनी पब्लिक से मतलब आप सभी लोगों से मैं ये कहना चाह रहा था कि तुम्हारा भाई आजकल डेली व्लॉग्स डाल रहा है तो थोड़ा भाई को सपोर्ट करो यार। वीडियो में लाइक वाइक कमेंट कर दिया करो। व्यूज़ तो यार गाइस आ नहीं रहे हैं, लेकिन अगर आप ऐसे देखते रहोगे तो वो भी ज़रूर एक दिन आएंगे, मैं जानता हूँ इस बात को। और गाइस यार मैं सोच रहा था कि एक नया चैनल स्टार्ट करूं, तो अगर मैं स्टार्ट करूंगा तो मैं जल्द ही अपने इस वाले चैनल पे उस वाले चैनल के बारे में बता दूंगा। जो भी उस टाइप पे जिस टाइप का भी उसमें कंटेंट आने वाला होगा, थोड़ा अलग कंटेंट होगा उस चैनल के लिए। इस वाले चैनल से थोड़ा हटके, बाइक्स वगैरह से थोड़ा बहुत हटके। तो देखते हैं मतलब कैसा रहता है। सही प्लान बनता है तो चैनल ज़रूर स्टार्ट करूँगा। और अभी हो गई है शाम को अलग मज़ा आता है गाइस भगाने में गाड़ी को। और आवाज़ क्या आ रही है यार गाड़ी से, मज़ेदार। एंटो वाले भैया ने भी कभी भगा रही है। एंड खेत खलियान देखो यार, यहाँ पे कितने मस्त खेत है, इस तरफ भी बढ़िया है। चलो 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 भैया चलो, ओम हो चलो आगे निकले। ये शराबियों का अड्डा है यहाँ पे, भैंस का समझ के चलना पड़ता है। वही तो, इधर को चलते हैं गाइस, इस रोड की तरफ। पेट्रोल देख रहे हो गाइस। क्या ही बोलूँ। तो यहाँ गणेश जी की मूर्तियाँ कितनी प्यारी प्यारी है, वाह। रिएक्शन चेक करा भाई का रिएक्शन गजब ही था। तो भगा दे थोड़ी सी, सामने से गाड़ी आ रही है, निकाल तो लेते लेकिन क्या ही बोलूं, रात का वक्त है ना। कीड़ा घुस गया गाइस, खतरनाक। साले कीड़े भी इसी वक्त घूमते हैं यार रात को, बहुत ही बड़ा। आगे रुक के देखेंगे बाद में, अभी फ़िलहाल ऐसे ही चलता है। ओ तो हम पहुंच गए हैं यमहा सर्विस सेंटर के आसपास। पता नहीं गाइस फुटेज कैसी आ रही होगी, शायद ठीक ही आ रही होगी। अभी तो लाइट्स वाइट्स जली रही है फिर। ओके, ठोकने का नहीं। अरे अरे अरे, जूम करो। ठोकने का नहीं। अरे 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 भाई साहब गजब ही हो रहे यार सब। अरे भयंकर, इतनी जल्दी काहे की हो रही इसको। तुम भी जाओ, तब चले गए, अब हम जाते हैं।
आने जाना। तो हम पहुंच गए हैं इस वक्त रामपुर रोड में। ये भाई साहब क्या ले जा रहे हैं यार, अंकल जी गजब टेबल ले आ रहे हैं बाइक पे रख के। पहली बार देख रहा हूँ यार मैं, इतना बड़ा टेबल ले आ सकते हैं बाइक में। बहुत सही, बहुत सही यार। इंडिया ना मतलब गजब है भाई साहब, टैलेंट भरा है इंडिया में, कूट कूट के भरा है। इस रोड में निकलते हैं गाइस। बाय बाय भैया। क्या अंकल जी, अंकल जी पीछे देख रहे हैं, आगे ही बढ़ते जा रहे हैं, इंडिकेटर भी देख रखा है। चलो कोई नहीं। ए हाई बीम लो, तू भी खा ले। हाई बीम वाले के लिए हाई बीम। बहुत गड्ढे हो रहे हैं इस रोड में जो। तो हम यहाँ से आने वाले हैं इस रोड की तरफ, क्योंकि यहाँ से तो बहुत भीड़ होती है। ये वाला रोड थोड़ा ठीक लगता है। ओके गॉट इट। थोड़ा सा नीचे वाली रोड की तरफ जाएंगे, कालाडोंगरी रोड, घूम के आते हैं इस रोड की ओर। और रुक के कहीं पे अपनी आँख को भी साफ़ कर लेंगे, कीड़ा घुस गया था गाइस। आगे जाना पड़ेगा इनसे भी, वरना हमारा तो ये पूरा व्लॉग ही ऐसा कर देंगे। बेकार बेकार भैया, बेकार कर देंगे। दोनों साइड से घेर के रखी है रोड लौटने ने, लेफ्ट राइट। कब है लेफ्ट, कब है राइट? हो गया भाई, राइट खाली हो गया अपना। राइट से ही करना चाहिए वैसे भी ओवरटेक। चलो अंकल, चलो चलो। अरे भयंकर, अंकल जी कहते ही स्लो हो जाता है आगे से। अंकल लोगों का भरोसा नहीं होता, एकदम से स्पीड रोक देते हैं। ओ भाई अंधेरा भी हो गया। पुलिस पुलिस गुड, अपना काम कर दिया, अच्छी बात है। लेकिन यार राइडरों से दुश्मनी मत निकाले यार। रुक जाओ दीदी। तो देखते हैं। अरे भयंकर, अंकल जी ने डाला गियर, खींच रहे हैं, पूरी जान से खींच दी अंकल जी ने। ये झटका भी लग रहा है। अंकल जी को उधर जाना है तो इन्होंने इंडिकेटर नहीं दिया। बहुत बढ़िया, वो देखो बिना इंडिकेटर के मुड़ गए अंकल जी। अभी तो बहुत भीड़ हो गई गाइस इस रास्ते में। छः बज के 33। अरे भाई चाहते का हो का? ओह ऐसे निकलते हैं यार बाहर, कभी कभी ऐसे निकलना पड़ता है। ये है, थोड़ा यहाँ पे साइड में रोकेंगे, भयंकर आँख साफ करेंगे, अपने ट्रैफिक से निकल जाए बस थोड़ा सा। ये है, पीछे पीछे मैं भी डालता हूँ। टुडू टुडू टू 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 टू, रोक के देखते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। भाई साहब यहाँ तो बहुत ज़्यादा जाम हो रहा, गलती तो नहीं कर रहा हूँ इधर आगे जाम में। खतरनाकी अंकल जी, बहुत जाम है, बहुत जाम है। ओह नाइट व्लॉगिंग का भी अलग मज़ा होता है यार गाइस, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है यहाँ पे। बहुत ज़्यादा ही ट्रैफिक हो रहा है गाइस, ऐसे ट्रैफिक में भी चलाने का मन नहीं करता है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है। तो आगे से यू टर्न ले लेंगे गाइस। यहाँ से गाइस यू टर्न लेते हैं। बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई। एक मिनट, दीदी कतई आगे बढ़ जा रही, दीदी भी। यस, है गलत ही सीन आ गए इधर को हम, इतनी भीड़ भाड़ में। राजा जी वाली स्किल दिखानी पड़ेगी भैया के पीछे पीछे।
तो समझ में नहीं आया। भैया जी के पीछे पीछे लगाते हैं। भैया जी मस्त लग रहे हैं, का ड्राइवर हैवी राइडर लग रहे भैया। तो हमें भी रास्ता मिल जाएगा बढ़िया सा। ये देखो 3 4 5 कितने बैठे हैं भाई। वेरी डेंजरस। अरे हैंगर 4 4 सही है भाई साहब। बढ़िया बढ़िया। अरे भाई साहब कहाँ बैठे यार। बढ़िया बढ़िया आते। चलो भाई साहब गजब ही है यार माहौल। आंटी जी गिव मी तो भाई। बाजार के रास्ते चले गाइस। यहाँ मंदिर में पूजा है। जय शिव शंकर भोलेनाथ। हायाबुसा हायाबुसा के पीछे पीछे हम भी लग जाते हैं। भाई साहब गजब ही गाड़ी बना रही है यार भाई लोगों ने। मज़ा ही आ गया। बहुत ही मज़ा आ गया सही में। कतई जहर। सुपर बाइक है यार भाई। मज़ा आ गया गाइस। फिलहाल यहाँ से निकलते हैं हम दूसरे रास्ते से घर की तरफ। लेकिन यहाँ मज़ा आ जाता है। रात तो कुछ ना कुछ अनोखा देखने को मिल ही जाता है। शाम के वक्त निकलो घर से बाहर, एक नंबर राइड हो जाती है भाई साहब। वसूल हो जाता है मतलब घर से बाहर निकलना। ओहो इंडिया की लाइट्स, वाह बहुत ही सुंदर बना रहे हैं यहाँ पे। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा वाला हिसाब। अच्छे तो यहाँ से आके सही किया यार हमने। इस रोड से निकलते हैं, जेल रोड से। ओ भाई साहब खड़ा ही हो गया ना गाड़ी के ऊपर में। जय गुलजदेव। गाड़ी पटा के छोड़ी चौथे गियर में, वो भी स्टॉक एग्जॉस्ट में। सोचने की बात है यार। गाइस एग्जॉस्ट तो लगवाना है इसमें। कोई बढ़िया सैक्रापॉविक वगैरह का एग्जॉस्ट लगाएंगे हम इसमें। लेकिन कब लगाएंगे ये अभी डिसाइड नहीं है। मतलब लगेगा ज़रूर। अभी थोड़ा बजट ढीला चल रहा है गाइस। बाकी सब ठीक है तो एग्जॉस्ट भी चल रहेगा। हो ट्रैफिक ट्रैफिक में कैसी चुपती है ना लाइटें भयंकर रात के वक्त। तो साले एक तो मतलब सॉरी गाइस गाली वाली निकल जाती है छोटी मोटी। मतलब लोग हाई बीम करके चलते ना, होता ही है। थोड़ा बहुत गुस्सा आता ही है इंसान को यार। उतना भी नहीं आता लेकिन थोड़ा बहुत आता है। तो ये अपने घर का रास्ता आ गया गाइस। अंकल जी देख के भी धरे को डाल ले। अरे यहाँ भी जाम लग गया, क्या मतलब। अंधेरे में भगाया गया गाइस थोड़ी सी हाई बीम करके। माय गॉड गाइस इतना मोटा कीड़ा आँख में पड़ा फिर से। इस बार तो बहुत ही मोटा था। इतनी स्पीड में पड़ा ना, मतलब क्या ही बोलूं। अच्छा हुआ सामने से कोई गाड़ी नहीं थी उस वक्त। बहुत ही गंदा पड़ा यार। ओ भाई साहब इसी रोड में उस वक्त भी कीड़ा आया था। इसी रोड में अभी भी कीड़ा आया। बेकार रोड है भैया।
होप गाइस कि आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। हम उसी लोकेशन पे आ गए हैं जिस लोकेशन से हमने व्लॉग स्टार्ट किया था, एंड बहुत ज़्यादा अंधेरा भी हो गया है वीडियो में, तो इस व्लॉग को भी यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो मज़ा आएगा। मज़ा आया तो वीडियो कर देना लाइक, और कमेंट तो यार गाइस प्लीज़ कर देना, कमेंट बहुत कम आते हैं आप लोगों के। और यार कोई नए बंदे देख रहे हो अगर ये वीडियो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो चैनल को, भाई को सपोर्ट करो अपने। ऐसी भाई मतलब डेली कुछ ना कुछ कंटेंट लाता रहेगा मस्त मस्त आपके लिए। और आने वाले टाइम पे हम जाएंगे नई नई फ्यूचर राइड्स पे, तगड़ी मतलब बड़ी बड़ी राइड्स पे जाएंगे। तो फिलहाल के लिए भाई अभी सपोर्ट दिखाओ अपना और सब्सक्राइब करो। बाकी मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, लव यू ऑल।